तो दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग एक पार्सल की, जो कि मैंने अजियो से मंगवाया है। एक्चुअली अजियो पे सेल चल रही थी 1000 रुपये में 3 शर्ट की। तो मैं सोचा चलो ट्राई करते हैं शर्ट कैसी आती है। अजियो आपको पता ही है, रिलायंस का है ये। तो देखते हैं कपड़ा आया इसमें, क्या आया है क्या है नहीं है, क्या क्वालिटी है कपड़े की, सब दिखाता हूँ मैं आपको। चलिए दोस्तों, कपड़े तो मुझे ठीक ठाक लग रहे हैं, क्वालिटी भी देखने में अच्छी लग रही है। बाकी मैं इसका रिव्यू आपको बाद में देके